देखो भाई क्रॉस हो रहा है। Somehow I woke up out in bed. हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज है 4 अप्रैल और मैं जा रहा हूँ मेरा बाइक रिपेयर करने। मेरा बाइक का मडगार्ड टूटा हुआ है और उसमें सीट कवर ववर डलवाना है और चेन पॉकेट भी डैमेज हो चुका है, तो जा रहा हूँ उसको रिपेयर करने। तो चलो मैं दिखाता हूँ आपको मेरा बाइक का क्या क्या टूटा हुआ है। इसका चेन पॉकेट गया है, इसका सीट कवर भी डलवाना है, आगे का मडगार्ड भी टूटा हुआ है, आप लोग देख पा रहे होंगे। तो ये सब नया लगवाना है। तो चलो चलते हैं, वीडियो में बने रहो, वीडियो को एंड तक देखो। आप सबको उम्मीद करता हूँ बहुत मज़ा आएगा। गाइस, तो हम लोग पहुंच चुके हैं गैरेज। जाके पूछते हैं क्या क्या प्राइस है मडगार्ड का, चेन पॉकेट का। जाके भैया से बात करते हैं। तो चलो चलते हैं। तो गाइस, मेरा दोस्त गया है पूछने भैया से क्या प्राइस है क्या नहीं। उसको आने दो, फिर पूछते हैं क्या प्राइस बताए भैया ने। तो गाइस, हम लोगों ने मडगार्ड और चेन पॉकेट का प्राइस पूछ लिए हैं। अभी गाड़ी को वहाँ लगा रहे हैं, वो फिटिंग वुटिंग करेंगे। तो गाड़ी रिपेयर होने के बाद मिलते हैं वीडियो में। ना तो हम लोगों का बाइक बन के रेडी हो चुका है। अभी जा रहे हैं, इसमें थोड़ा प्रेशर डालेंगे, देन उसके बाद बाइक को वॉश करेंगे। तो चलो चलते हैं, फिर मैं आपको गाड़ी का लुक दिखाता हूँ। तो फाइनली गाड़ी बन के रेडी। नया सीट कवर डल गया, नया मडगार्ड भी डल गया, इंडिकेटर वगैरह नया डल गया, चेन पॉकेट। तो अभी जाके गाड़ी को वॉश करते हैं। तो वीडियो में बने रहें, चलो फिर चलते हैं। तो हम लोग घर आ गए हैं। बाइक वॉश नहीं हो पाया बिकॉज अभी बहुत धूप है। शाम को जाएंगे बाइक वॉश करने। तो वीडियो में बने रहे, वीडियो को अंत तक देखें। शाम को जाएंगे तो फिर ब्लॉग को शुरू करेंगे। अभी इतने के लिए अभी यहाँ में स्टॉप किए रहते हैं, शाम को मिलते हैं। ठीक है, तो मैं सो के उठ गया हूँ, रेडी भी हो गया हूँ। अभी शाम के 5:15 हो रहा है। तो मैं जा रहा हूँ मेरा फ्रेंड को बुलाने। देन जाएंगे हम लोग बाइक वॉश करने, फिर मार्केट जाएंगे, मार्केट से सनग्लास लेना है, देन घूम घाम के आएंगे। तो वीडियो में बने रहो, वीडियो को अंत तक देखो। पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना चैनल को। तो चलो फिर चलते हैं। ये दोनों भी रेडी है, अभी हम लोग जा रहे हैं। शेयर वीडियो को करो, जितना हो सके शेयर करो, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो चलो चलते हैं। तो हे गाइस, हम लोग आ गए हैं बाइक वॉश करवाने। बाइक वॉश हो रहा है, देन उसके बाद हम लोग जाएंगे लोकल मार्केट, वहाँ से एक सनग्लास लेंगे। तो आपको दिखाता हूँ बाइक वॉश। देखो बाइक वॉश हो रहा है, उधर भी एक बाइक वॉश हो रहा है। बाइक वॉश होने के बाद हम लोग निकलते हैं फिर मार्केट के लिए। मार्केट पहुंच चुके हैं गाइस, बाजार नगर मेन मार्केट है। हे गाइस, तो हम लोगों ने लिया ये एक कैप और ये एक सनग्लास जो आपको दिख रहा होगा। तो हम लोग अभी जा रहे हैं थोड़ा कुछ फास्ट फूड खाने, देन उसके बाद घर के लिए निकलेंगे। तो चलो फिर चलते हैं। तो हे गाइस, हम लोग पहुंच चुके हैं स्टॉल पे, आपको दिख रहा होगा।
तो हम लोग आए यहाँ थोड़ा रोल वगैरह खाते हैं, देन उसके बाद जाएंगे सीख कबाब खाने, उसके बाद घर निकलेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो में बने रहें, फिर मिलते हैं वीडियो में। तो वीडियो में बने रहें। हे गाइस, तो हम लोग पहुँच चुके हैं सीख कबाब वाला दुकान पे, आपको पीछे दिखता ही होगा। तो हम लोग यहाँ से खा के फिर घर के लिए निकलेंगे। तो वीडियो को यहाँ पर करते हैं एंड। तो वीडियो जिन जिन को अच्छा लगा होगा लाइक करना, जितना हो सके उतना शेयर करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। Somehow I woke up out in Beverly